इधर देखो, हेलो बोलो, हाय हाय हाय। तो जैसे कि मैंने पिछली बार आपको बताया था कि उपटन कैसे लगाते हैं और कैसे बनाते हैं, और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि मालिश कैसे करना है। देखिए, ये है मेरी बेटी आना, हेलो बोलो सबको, हेलो। और वैसे तो ये मालिश करवाना पसंद नहीं करती, पर आज बहुत खुश है, शायद वीडियो बना रही हूँ इसलिए। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि मालिश कैसे करते हैं। वैसे मालिश तो हम अच्छा है कि हम घर में करें, वो सबसे अच्छा होता है किसी को बुला के करवाने से, क्योंकि माँ है तो उसको अच्छे से पता होगा कि कैसे करना है, कितना अच्छे से करूँ, कहाँ ज़्यादा जोर ना लगाऊँ या कहाँ लगाना है वहाँ ज़्यादा जोर लगाऊँ। देखिए, आज मैंने बनाया है ना, ये है सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, ठीक है। ये मैंने इसलिए ये वैसे मैं जनरली ये ऑयल यूज़ नहीं करती हूँ, पर मैं आज ये ऑयल इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मेरी बच्ची को थोड़ा सा कोल्ड है। तो इसमें अजवाइन है। इसको बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, हल्के से सरसों के तेल को गरम करो आप। जब सरसों का तेल गरम होने लगेगा तो उसमें थोड़ा अजवाइन, लहसुन जो होता है उसको काट के, ठीक है, गार्लिक, अजवाइन, थोड़ा सा गार्लिक और थोड़ा सा हींग। जब वो होने थोड़ा सा गर्म हो जाए तो उसमें डाल देंगे और वो अपना रंग पकड़ लेगा, तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, उसको निकाल के बस फिर आपको थोड़ा सा ठंडा करके उस तेल को उससे बच्चे की मालिश करनी है। तो उससे क्या होता है कि आपके बच्चे का जो कोल्ड है वो खत्म हो जाता है, ठीक है। कोल्ड कैसा भी कोल्ड हो, आप जनरली आप हाँ नहीं है गर्म बेटा, आप उसके अगर बच्चे को कोल्ड है तो आप दवाइयाँ मत खिलाओ, क्योंकि दवाई खिलाने से अच्छा है कि आप उसको मालिश करो। ये देखिए, ये होता है तलवा। आप जब बच्चे के तलवे पे इधर ऐसे ऑयल तेल लगाकर ऐसे मालिश करते हो, ये कोल्ड और कफ से रिलीज, मतलब कैसा भी कोल्ड कफ हो जल्दी खत्म हो जाता है। इधर मालिश करना, वैसे तो मैं इस वीडियो में बहुत ज़्यादा देर बता नहीं पाऊंगी, क्योंकि आप अगर मालिश करना चाहते हो तो एटलीस्ट बच्चे को आधा घंटा तो दो मालिश के लिए, क्योंकि उसको ये बहुत ये देखिए उसको मज़ा भी आएगा। ये इस तरीके से जब आप ऐसे इस तरह से मालिश करते हो ना, तो बच्चे को मज़ा भी आता है। देखिए, मेंटल ग्रोथ के लिए भी मालिश बच्चे की बहुत ज़रूरी है, और फिजिकल ग्रोथ के लिए तो ज़रूरी होता ही है। आप गूगल भी करोगे तो आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में अगर जो बच्चों की मालिश होती है तो बच्चे काफ़ी स्ट्रांग होते हैं। जिन बच्चों की मालिश नहीं होती उनसे ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। इससे हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। सरसों का तेल अगर अच्छा है तो उससे हड्डियाँ भी मजबूत होंगी बच्चे की। और हाँ, लेकिन जनरली तो मैं सरसों का तेल यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि इससे स्किन थोड़ा सा डार्क होता है। तो अगर आप के बच्चे को कोल्ड नहीं है तो आप फिगारो यूज़ कर सकते हो। मेरे पास है जैतून का तेल, ऑलिव ऑयल, फिगारो को मैंने रखा हुआ है, उससे भी आप कर सकते हो, बहुत अच्छा होता है। उससे बच्चे का स्किन टोन भी अच्छा होता है। तो आप फिगारो यूज़ कीजिए नॉर्मल मालिश के लिए। ये देखिए, इस तरीके से आपको अपने बच्चे की मालिश करना है, क्योंकि बच्चे बहुत खेलते हैं, बहुत ज़्यादा। तो खेलते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं, थक जाते हैं। तो जब आप उनकी इस तरह मालिश करोगे तो उन्हें बहुत मजा आएगा। आना, मजा आ रहा है? मजा आ रहा है? कितना मजा आ रहा है? बताओ जल्दी, कितना मजा आ रहा है? बहुत बहुत ओके। तो इस तरीके से आपको दोनों पैर में बच्चे की, और आपको मालिश करते वक्त कम से कम ध्यान रखना है कि इतना जोर से भी नहीं करें मालिश कि बच्ची की हड्डी इधर की उधर हो जाए, और इतना धीरे भी नहीं करें कि उसको कुछ असर ही ना हो। ये देखिए, ये जो पोर्शन है, आप यहाँ जब ऐसे करके मालिश करते हैं, बहुत ज़रूरी है। आगे जब आप मालिश करेंगे तो इसको ऐसे से करके आपको मालिश करना है। और देखिए, ये जो मैं बता रही हूँ आपको कि इस तरीके से मालिश करना है, ये तो बहुत ही अच्छा होता है बच्चे के पैर में। अगर उसको ठंड है, कैसी भी ठंड हो, अगर आप 2 दिन आपने मालिश कर दिया, यकीन मानिए कि उसकी कैसी भी ठंड हो वो खत्म हो जाएगी। और नाभि में तेल डालना, सरसों का तेल। अगर आपके बच्चे के होंठ खराब हो रहे हैं, इवन आपके भी होंठ खराब हो रहे हैं, तो आप कुछ मत कीजिए, सरसों का तेल रोज रात में अपनी नाभि में लगा के सो जाइए। और बच्चे को तो रोज लगाइए, उससे आपके बच्चे के लिप्स जो है वो पिंक होंगे और अच्छे हो जाएंगे। वैसे मेरे बच्चे को पसंद नहीं आ रहा है मालिश, देख लीजिए कर रही है, ठीक है। तो इस तरीके से जैसा कि आप देख रहे हैं, ऐसे ऊपर की तरफ मालिश। अन्ना वेट, देखो हम वीडियो बना रहे हैं, ओके। आपको पसंद है ना? सबको फिर से हेलो बोलो, बोलो। इस तरह मालिश करना चाहिए, बताओ सबको।
बोलो मेरी मम्मा मम्मा जैसे मालिश करता है ऐसे मालिश करते हैं, वैसे सबका मालिश करो। सबको मालिश करो, सब अपने बच्चों का मालिश करो, बहुत से मालिश करो, उससे सबका और सबका हड्डी अच्छी स्ट्रांग हो जाएगा चल जाएगा, और बच्चे बच्चे स्ट्रांग हो जाएंगे, चल फिर वो बहुत खेलेंगे। वो चोरी थी, हाँ, तो इस तरह से मालिश करते हैं, इसी मालिश इससे बच्चे इंजॉय करते हैं। इसी दूर से जाते इंजॉय करते हैं तो देखिए, इस तरीके से मालिश करने से बच्चे भी इंजॉय करते हैं। ध्यान रखिए कि बच्चे बहुत ज़्यादा ना रोएं। अगर ज़्यादा रो रहे हो तो फिर बेटर है कि आप उनकी मालिश मत करो, थोड़ी देर के लिए उसको हटा दो। जैसे मेरी बच्ची स्टार्ट कर रही है, मेरे बच्चे को बिल्कुल नहीं पसंद कि मैं उसकी मालिश करूँ, है ना। इधर भी बता दो सबको कि इधर भी मालिश करते हैं। बोलो ऐसे भी मालिश करना है, ऐसी मालिश करते हैं, जैसे मेरी मम्मा कर रहा है। ऐसी मम्मा करता है। जब मुझे कोल्ड होता है, बोलो जब मुझे नमस्ते कोल्ड होता है होता है, तो मेरी मम्मा मेरी मम्मा ऐसे मालिश ऐसी मालिश करता है। करते हैं। आप भी करो। सबको हेलो बोल दो फिर से। बोलो हेलो पापा। हेलो पापा। तो देखिए, मालिश अगर आप करते हो तो बहुत ही अच्छा। ये मैं आपको बहुत ही जल्दी इसलिए बता रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, जो मैं चाहती नहीं हूँ कि ज़्यादा लंबा वीडियो हो। आप हर एक पार्ट पे, जैसे अगर आप हाथ में कर रहे हैं, आप सबको बताओ ना कैसे करना है। हाँ हो गया, तो आप सबको बता तो दो, है ना। देखिए ये जो पोर्शन है, आप इस पे ऐसे ऐसे करना है आपको। सबको बताओ कि मम्मा ऐसे कर रहा है, ऐसे ऐसे करना है। ऐसे बच्चे को साइड में करके हमेशा मालिश नीचे से ऊपर की तरफ करना है, नीचे से ऐसे ऊपर की तरफ ले जाते हैं। जैसा कि मैं आपको ये बता चुकी हूँ, मैं आपको पीछे भी बता दूँ। हो गया बेटा, बस थोड़ा सा और हो जाए बस। मैं फेस की मालिश बता रही हूँ, बहुत जरूरी है। बच्चों को कफ कोल्ड होता है, तो जब आप इधर मालिश करते हो, अच्छा सबको बताओगे नहीं आप कि कैसे मालिश करवाते हो? आप सबको बताओ, बताओ सबको। जैसे आपको अपने बच्चे की मालिश करना है। देखिए, ये मालिश आप उपटन के थ्रू भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने जो उपटन पहले बताया है। आप अगर आपके बच्चे को कोल्ड नहीं हुआ है, नॉर्मल है, गर्मी के टाइम में, तो आप ये उपटन लगा करके, जैसे मैं बता रही हूँ वैसे उपटन लगाइए। इस तरीके से मालिश करके वो उपटन भी छूट जाएगा, और नहलाने के बाद में फिर उसको अलग से ऑयल लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरा बच्चा बहुत रो रहा है, तो मैं बहुत ज्यादा उसका मालिश नहीं कर पा रही हूँ, बस नॉर्मल ही मालिश कर रही हूँ। वैसे तो मुंह में जनरली चेहरे पे बच्चों के सरसों का तेल नहीं यूज करते हैं, पर मैंने जैसे कि बताया मेरे बच्चे को कोल्ड हो रहा है, तो इसलिए मैं अपने बच्चे के लिए कोल्ड, देखे वैसे तो बड़े बुजुर्ग जैसे बताते हैं नाक भी बनाई जाती है। क्या आपको पता है अपने बच्चे का, अगर बच्चे का नाक थोड़ा सा चौड़ा है, यहाँ की जैसे नानी दादी मम्मी लोग करते हैं, इधर देखो, ये दोनों हाथ रखना है नाक की इधर, और इसको हल्के से एकदम लाइट। जब बच्चा छोटा होता है, जब आपका बच्चा पैदा हुआ है, 1 या 2 महीने का है, तब जब दाई मालिश करती है, उस समय मालिश के साथ में आपको ऐसे नाक बनाना होता है बच्चे का। हल्के हाथों से इधर उठाइए, इसको ऐसे ऐसे कीजिए, वेट बेटा, तो उससे आपके बच्चे का नाक अच्छा बनेगा। देखिए मालिश हो गया है, मेरा बच्चा इससे ज्यादा नहीं करवाएगा, तो अब मैं आपको इससे ज्यादा बताऊंगी भी नहीं, और ये मेरा वीडियो खत्म होता है यहीं पर। थैंक यू। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगी, पता नहीं किस चीज़ का बनाऊंगी, पर आप एंजॉय कीजिए और अपने बच्चों की इसी तरह मालिश कीजिए। और मेरी बेटी को देखिए कितना रोई है, ठीक है। वैसे ये मालिश मैंने आपको बताया आधे घंटे एटलीस्ट करना है, कम से कम आपको आधे घंटे तो करना ही करना है अपने बच्चे की मालिश, ठीक है, क्योंकि 10-15 मिनट में उसको कुछ मज़ा ही नहीं आएगा, और उसके हाथ पैर अच्छे भी नहीं। अरे हाँ, मैंने आपको एक चीज़ तो बताई नहीं जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी था, वो ये था कि दोनों अपने बच्चे को इधर से आपको पकड़ना है और इधर तेल लगाना है, और उसको ऐसे रखना है, और ये
इससे जैसे बच्चों की चाल होती है, उनके पैरों में बहुत आराम मिलता है, उनके पैर भी लंबे होते हैं। ये मुझे मेरी मम्मी ने बताया है, मम्मी को उनकी मम्मी ने या दादी ने बताया होगा। इससे बच्चों के पैर में बहुत आराम मिलता है। तो ये जो है ये भी बहुत जरूरी मालिश, ये आप कीजिए और एंजॉय कीजिए, मदरहुड को एंजॉय कीजिए। हो गया बेटा, हो गया। अच्छा, सबको बोल दो बाय बाय। मैं नया वीडियो लेकर आऊंगी, आप सब देखना। मम्मा को सब्सक्राइब, इस वीडियो को सब्सक्राइब करो, लाइक करना मत भूलो, जरूर लाइक करो। मैं नेक्स्ट टाइम फिर आऊंगी नए वीडियो के साथ। बोलो नए वीडियो के साथ। बाय लंची। बाय।